सब्सक्राइब कीजिए सरल घरेलू नुस्खे चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल सरल घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको खांसी को तुरंत बंद करने का एक बहुत ही आसान सा घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ। ये नुस्खा ना सिर्फ खांसी को दूर करेगा बल्कि सीने में जमे बलगम को भी गलाकर बाहर निकाल देगा। साथ ही छाती या सीने में कंजेशन या फिर भारीपन को भी दूर कर देगा। दोस्तों, आज का नुस्खा बहुत ही आसान और कारगर घरेलू नुस्खा है खांसी को तुरंत ही बंद करने का, सीने से जमे बलगम को बाहर निकालने का और छाती में हो रहे कंजेशन या भारीपन को तुरंत समाप्त करने का। दोस्तों, आज के नुस्खे में जो मैं सामग्रियां यूज करने वाला हूं वो सामग्री आपको आपके रसोई घर में ही बड़ी ही आसानी से मिल जाएगी। तो चलिए बिना वक्त गवाए ये नुस्खा जान लेते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ मैंने ले लिया है एक छोटा मीडियम साइज का प्याज मैंने लिया है। आपको इस नुस्खे में मीडियम साइज के प्याज की आवश्यकता पड़ेगी। अब दोस्तों, आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। आपको इस प्याज को कद्दूकस या फिर ग्रेट करके इसका रस निकाल लेना है। इसका रस दोस्तों मैंने पहले से निकाल के रखा हुआ है, तो मैं आपको दिखला देता हूँ। इस तरह से दोस्तों मैंने इसका रस निकाल के पहले से रखा है। अब मैं ये नुस्खा तैयार कैसे करना है ये भी बता देता हूँ। दोस्तों, इस एक मीडियम साइज के प्याज के रस में, जो कि लगभग एक बड़ा चम्मच है, इसमें आपको मिला लेना होगा 1 से 1.5 चम्मच शहद। तो यहाँ पे मैं 1 से 1.5 चम्मच इसमें शहद मिला लेता हूँ। इस तरह से आपको इसमें 1 से 1.5 चम्मच शहद मिला लेना है। इसके बाद आपको इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स करना है। इस तरह से आप इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। एक मीडियम साइज के प्याज के रस में, जो कि लगभग एक बड़ा चम्मच होता है, इसमें मैंने 1 से 1.5 चम्मच शहद मिला लिया है। दोस्तों, ये नुस्खा इस तरह से बड़ी ही आसानी से तैयार हो जाता है। अब इस नुस्खे का प्रयोग करना कैसे है चलिए ये भी जान लेते हैं। दोस्तों, जब भी कभी आपको खांसी आए, जैसा कि आप जानते हैं सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है, ऐसे में मौसम के बदलने पर खांसी की समस्या आम हो जाती है। अगर आपको इस मौसम में खांसी हो जाए तो तुरंत ही जैसा मैंने बताया उस तरीके से इस नुस्खे को तैयार कर लीजिए। तैयार करने के बाद तुरंत इसे पी लीजिए। इस नुस्खे का प्रयोग आपको दिन में 2 से 3 टाइम करना है। अगर आप इस नुस्खे का प्रयोग 3 टाइम करते हैं तो बेहतर रहेगा। दोस्तों, ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा कारगर है खांसी, सीने में जमे हुए बलगम को बाहर निकालने में, साथ ही सीने में होने वाले कंजेशन या भारीपन को दूर करने में। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आपको या आपके परिवार में किसी को भी काली खांसी या कुकुर खांसी की समस्या है तो भी इस नुस्खे का प्रयोग आप जरूर करिए। ये नुस्खा जैसा मैंने बताया कि बहुत ही ज़्यादा आसान है, साथ ही इतना ज़्यादा कारगर है कि कुकुर खांसी को भी कुछ ही सप्ताह में जड़ से गायब कर देता है। ये नुस्खा दोस्तों बड़ी ही आसानी से तैयार हो जाता है, लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा कि हर बार आपको ये नुस्खा ताज़ा तैयार करना है। यानी कि इस नुस्खे को तैयार करके आप किसी फ्रिज में या कहीं पर भी रख नहीं सकते हैं। ताज़ा तैयार करिए और तुरंत ही इसे पीजिए। इसके साथ ही दोस्तों आप ये भी जान लीजिए कि अगर आपको गले में टॉन्सिल की समस्या हो गई है, यानी कि आपके गले में दर्द रहता है, तो भी आप इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं। ये नुस्खा गले के दर्द को भी चुटकियों में दूर कर देता है। गले में दर्द होने की समस्या में आप इस नुस्खे का प्रयोग 2 से 3 टाइम करिए। चलिए दोस्तों, हमेशा की तरह वीडियो के अंत में अब मैं आपको आज की टिप्स भी बता देता हूँ। टिप्स में मैं जो आपको घरेलू नुस्खा बताऊंगा वो भी खांसी के लिए ही होगा। आप अपनी सुविधा के अनुसार उस नुस्खे का भी प्रयोग खांसी को दूर करने में कर सकते हैं। एक छोटा टुकड़ा अदरक का मुंह में रखकर चूसते रहने से भी खांसी नहीं आती है। सीने में जमा हुआ बलगम बाहर निकल जाता है और छाती में भारीपन भी दूर हो जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल सरल घरेलू नुस्खे को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसे ही नए नए घरेलू नुस्खे लेकर के आता रहता हूँ। तो दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे कल शाम एक और नए घरेलू नुस्खे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।